है मेरे बड़े चा चाहते सकते हैं भाज भाजते बंदर भी है निकले भी है चलो यार छोटे जरी जरी सकते हैं हाँ हाँ अरे वो ना रहू है रहू जेड़ा भी थोड़े दाने अंडे सटे आने ये अंडे जरी जरी ना सकते एंड थे हां आखिर तलावी आई 2 महीने बाद इस सही सही आई तू इधर आ एला फट थैला चलो और ला लिया तो लिया आगे बाबा 2 हो गया 980 कितने दाने मजीद 4 दाने कितने 4 34 70 सर एक कटे एक कट सर ये पेट भी चेक कर दे जाओ 10-40 10-40 थैला एक पेट मैं ठीक है पेट हैं मैं देख लिया ठीक है कोई बीमारी तो नहीं नहीं बीमारी होती तो इतने उत्ते होनी सी बीमारी अकेला 850 अच्छा सिंगल का 850 वजन निकला था ये जब फिर लिए आधा किलो जानी ये भाई छोटे ये वाल रहू लेकिन रहू की जो पिछली एवरेज थी वो तो 800 थी जी सर अब अब ये दाना 950 ग्राम का रहू का हाँ जी सर